इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जब हम एक्स रिकॉर्डर से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो वहाँ पर हमें साउंड नहीं आती है। बेसिकली एक्स रिकॉर्डर हैज़ नो साउंड की जो प्रॉब्लम है उसको किस तरह से फिक्स किया जाए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको एक्स रिकॉर्डर नो साउंड प्रॉब्लम की जो सॉल्यूशन है वो इस वीडियो में मिल सके। बिफोर दैट गाइस, उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर हो जाइए आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है और साथ दोस्तों वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं फिल्म जो है इस एक्स रिकॉर्डर की जो नो वॉइस प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना। ये काफ़ी आसान है। इसके लिए हम सबसे पहले एक्स रिकॉर्डर ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ पर एक्स रिकॉर्डर ऐप हमारे फ़ोन में डिवाइस में ओपन हो गया है। यहाँ पर अब हमें करना है कि यहाँ पर जो सेटिंग का बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे सेटिंग का बटन आपको नज़र आ जाता है तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इस सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर हमारे सामने कुछ ऑप्शंस है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकेंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है ऑडियो सेटिंग की, मतलब कुल मिलाकर हमारे सारा खेल यही है ऑडियो सेटिंग की। अगर आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट है वो कुछ अलग तरीके से होता है। यहाँ पर जो है म्यूट लिखा हुआ होता है, ठीक है ना। आपके जो डिवाइस में बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग आती है वो म्यूट के तौर पर आती है, तो आपको उसे चेंज कर लेना है और माइक्रोफोन पर सेट करना है। अगर आप कोई बीजीएमआई वगैरह मतलब गेमिंग वगैरह भी खेलते हो एंड उसकी वीडियोस को रिकॉर्ड करते हो तो इस केस में आपको इसे चेंज कर कर यहाँ पर जो ऑप्शन है हमें देखने को मिलता है वो इसके ऊपर क्लिक करना है, इंटरनल एंड माइक्रोफोन। तो इससे होगा क्या कि आप जो गेम खेल रहे हो उसकी भी आवाज़ अपने फ़ोन से साथ जो है वो आवाज़ रिकॉर्ड होगी एक्स रिकॉर्डर में, और साथ ही आपकी जो वॉइस है जो अभी मैं जैसे बोल रहा हूँ वो भी रिकॉर्ड हो जाएगी। अगर आप सिर्फ माइक्रोफोन रखोगे ना तो उस केस में होगा ये कि अगर आप गेमिंग वगैरह रिकॉर्ड करोगे तो वो ठीक ठाक रिकॉर्ड नहीं होगा। मतलब गेमिंग में आप जब फायर वगैरह करोगे तो वो खास करके अच्छे से रिकॉर्ड नहीं होगा। तो इसलिए आपको अगर गेमिंग से अगर आप करते हो तो इंटरनल एंड माइक्रोफोन वाला करेंगे। अगर आप सिर्फ नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो आपको इसे माइक्रोफोन पर क्लिक करके यहाँ पर ये जो टिक है उसको कर देना है। इसे सिलेक्ट करेंगे तो आपकी जो है आवाज़ नो साउंड वाली जो प्रॉब्लम है वो बड़े ही आराम से फिक्स हो जाएगी। आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपके फ़ोन में वॉइस की कुछ दिक्कत है, मतलब आवाज़ बहुत ज़्यादा धीमे आती, तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन है, इससे आप इसी आवाज़ को बढ़ा वगैरह सकते हैं। यहाँ पर मिनिमम जो है 150 ही रखिए, इससे ज़्यादा बढ़ाएंगे तो भी दिक्कत आ सकती है क्योंकि फिर वॉइस काफ़ी ठीक नहीं लगेगी। आई होप आप समझ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले।